अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आकिब जावेद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा दोस्तों, पिछली वीडियोस के अंदर हमने बात की थी कि जब फार्मिंग फ्लॉप होती है तो उसमें एक सबसे बड़ी वजूहात होती हैं कि मुलाजमों का छोड़ के चले जाना। तो उसके ऊपर मैंने जो है वो प्रॉपर वीडियोस बनाई है कि कौन सी ऐसी वजूहात हैं जिसकी वजह से मुलाजम जो है वो छोड़ के चले जाते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने उनको टैकल कैसे करना है, आपने उनको मैनेज कैसे करना है, आपने कौन सी ऐसी सहूलियात पैदा करनी है जिसमें मुलाजम छोड़ के ना जाए। एक तो दोस्तों सबसे पहले आपने एक बात याद रखनी है कि देखें दोस्तों, जब आपका फार्मिंग जो है उसकी शुरुआत हुई है और आपका एक नया काम है, तो आपने जो है वो मुलाजम रखा हुआ है और आपके पास एक दो मुलाजम हैं और आप उनसे काम करवा रहे हैं। देखें दोस्तों, आपने एक काम करना है, आपने एक अल्टरनेट बंदा अपने साथ रखना है। आपने एक पीछे जो है ना वो एक बंदा रखना है रिज़र्व पे, कि किसी भी वक़्त ये वाला बंदा अगर छोड़ के चला जाए तो वो वाला मेरे पास मौजूद हो, वो मतलब मेरी नज़र में हो, मैं उसके पास जाऊँ, वो आ जाए और उसकी जगह काम करे ताकि मेरा काम डिस्टर्ब ना हो। ये मैंने एक आपको ना दोस्तों एक तजर्बा बताया है, इसमें आपके लिए मुश्किलात नहीं आएँगी। आपने एक अल्टरनेट बंदा ज़रूर रखना है कि अगर यार फॉर एग्ज़ाम्पल ये वाला छोड़ भी जाए तो मुझे फ़िल फ़ोर वो बंदा मिल जाएगा। एक तो सबसे पहले आपने ये वाली बात याद रखनी है। उसके बाद देखें दोस्तों, अगर आप अपने काम में जिद्दत लेके आएँगे, अगर आप अपने काम में सहूलियात लेके आएँगे, अगर आप अपने काम में ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे, तो ये आपके फ़ार्म के लिए बेहतर है। तो मुलाज़म नहीं छोड़ के जाएँगे। चारा काट रहे हैं, तो उसमें मशीनरी का इस्तेमाल करवाएँ। अगर सफाई हो रही है, तो वहाँ पे फ़र्श लगाएँ ताकि पानी जो है वो डायरेक्ट बाहर खेतों में जाए और पीछे से सफाई कर ली जाए, ठीक है? और उसके बाद अगर मिल्किंग कर रहे हैं हाथों से, तो मिल्किंग मशीन से करवाई जाए। आप सिर्फ़ एक देख लें, आज के दौर में पहले जो है वो सारा एक बंदे को जब 25 से 30 जानवरों की चवाई करनी पड़ती थी, मिल्किंग करनी पड़ती थी, तो ये कितना मुश्किल काम होता था। अब वही बंदा जब मिल्किंग मशीन से कर लेगा और वो ही काम जो वो उसको वक़्त लग रहा है कोई तकरीबन कोई घंटे का, तो वही काम जब वो आधे घंटे में कर लेगा और सहूलत है उसके लिए, तो वो नहीं छोड़ के जाएगा। चारा काट रहे हैं तो मशीन का इस्तेमाल करें, अगर मशीनरी नहीं है तो वहाँ पे लेबर बढ़ाएँ। अगर और उसके बाद मिल्किंग मशीन्स लेके आएँ और अपने काम में जिद्दत लेके आएँ, ठीक है? इसका एक प्रॉपर इंतज़ाम करें, प्रॉपर मैनेजमेंट लेके आएँ, ठीक है? तो फिर जो है और ज़्यादा से ज़्यादा उनको सहूलियत दें, उनकी तनख्वाह अच्छी दें, ठीक है? काम उनके इस्तिताअत से ज़्यादा मत लें, उनके रेस्ट का ध्यान रखें। अगर वो आपके पास आ रहे हैं रिहाइश के लिए तो उनको रिहाइश दें, ठीक है? और मतलब ये सारी चीज़ें और उसके बाद तनख्वाह जो है वो उनको वक़्त पर दीजिए। ठीक है दोस्तों, ये वाली चीज़ें करने से इंशाल्लाह लेबर जो है वो कभी नहीं जाएगी, क्योंकि दोस्तों अगर हम उसके ऊपर काम का बर्डन डालेंगे, अगर वही रवायती काम उनको करना पड़ेगा कि वो सारा दिन चारा काटेगा, वो सारा दिन सफाई करेगा, वो सारा दिन उसके बाद हाथों से वो चवाई करेगा, वो सुबह जो है वो 3 बजे उठेगा, शाम 6 बजे तक वो चवाई करता रहेगा। तो ये वाले काम अगर हुए तो आज के दौर में फिर मुलाज़िम नहीं टिकते, वो भाग जाते हैं, वो छोड़ के चले जाते हैं। आपने अपने काम में जिद्दत लेके आनी, जितनी ज़्यादा आप जिद्दत लेके आएँगे, तो मुलाज़िम इंशाल्लाह छोड़ के नहीं जाएँगे और आप फार्मिंग में जो है वो कामयाब हो जाएँगे। ये कुछ मैंने पॉइंट्स आपको बताए हैं। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो यहाँ तक। अपना ख़्याल रखिएगा। अल्लाह पाक मेरा, आपका और मेरे मुल्क का हामी और नसर हो। अल्लाह हाफ़िज़।